तो दोस्तों लड़के का जो खतरनाक प्रियांक होगा ना, आप देख के आप भी नहीं सोच सकते इतना खतरनाक प्रियांक होगा। तो देखो दोस्तों, एक लड़का अपन नकली हाथ लेता है, वो लड़का जो उसका ओरिजिनल हाथ था वो उसके पॉकेट में डाल देता है और ऊपर जो नकली हाथ था ऊपर सेटिंग कर लेता है। उसके बाद दोस्तों लड़के ने क्या किया देखो, उसके बाद लड़का काम कर रहा था और उसका गर्लफ्रेंड आ जाता है। उसका गर्लफ्रेंड बोलता है चलो बेबी कहाँ पर घूमने जाते। उसके बाद वो लड़का बोलता है नहीं थोड़ा रुको, मैं अभी काम कर रहा हूँ, थोड़ा रुको। और अभी जो होगा सामने देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। उसके बाद दोस्तों देखो लड़की बोलता है चलो ठीक है मैं वेट करता हूँ। उसके बाद पीछे जो होगा देखो दोस्तों, उसका जो शटर था और नीचे गिर रहा था और लड़की अभी देख के हैरान हो गया। देखो उस लड़की के साथ खतरनाक प्रियांक हो गया।